खुजदार के इलाके में आसमानी बिजली गिरने से 2 बच्चे जाँ बहक हो गए। डीसी खुजदार के मुताबिक 3 अफराद बेहोश भी हो गए। डीसी खुजदार के मुताबिक दूर दराज इलाके होने की वजह से इमदादी टीमों को पहुंचने में मुश्किलात का सामना है। खुजदार के इलाके में आसमानी बिजली गिरने से 2 बच्चे जाँ बहक हो गए। डीसी खुजदार के मुताबिक 3 अफराद बेहोश भी हो गए। डीसी खुजदार के मुताबिक दूर दराज इलाके होने की वजह से इमदादी टीमों को पहुंचने में मुश्किलात का सामना है।